हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बजाज इमर्शन वाटर हीटर के बारे में बताने जा रही हूँ। ये है बजाज का इमर्शन वाटर हीटर। आप देख सकते हैं, इसको मैंने अमेज़न से परचेज किया है। इसकी एमआरपी प्राइस है 720, बट अमेज़न से मुझे ये 550 में पड़ा है। इसके वोल्टेज है 1.5 kW। देख सकते हैं आप। इसके साथ आपको मिलता है 1 ईयर वारंटी कार्ड। ये इसका वारंटी कार्ड है। आप देख सकते हैं 1 ईयर वारंटी कार्ड है। अमेज़न से मैंने इसको मंगवाया है। उन्होंने बहुत ही अच्छे से पैकिंग करके भेजा हुआ है प्रोडक्ट। उसके साथ आपको इसका ऑपरेटिंग इंस्ट्रक्शन मिलता है। ऑपरेटिंग इंस्ट्रक्शंस है इसके वाटर हीटर के। आप देख सकते हैं। ये जो है, ये बजाज इमर्शन वाटर हीटर विथ 1.5 वॉट। तो आप देख सकते हैं कि यूज़ किया हुआ हीटर है, वाटर हीटर। मैंने इसको अराउंड 4 और 5 मंथ पहले मंगवाया था और तब से मैं इसको यूज़ कर रही हूँ। बट इट्स वेरी नाइस प्रोडक्ट। आप देख सकते हैं इधर। इसके कॉपर की प्लेट होती है। यहाँ पे इसका वाटर लेवल दिया गया है, मैक्सिमम एंड मिनिमम। इन दोनों के बीच आपको पानी में रॉड रखना है। विथ ISI मार्क के साथ ये प्रोडक्ट आता है। इसके पीछे आप देख सकते हैं, यहाँ पे हुक भी अच्छे से दिया गया है। मैं इसको अराउंड 4 to 5 मंथ से यूज़ कर रही हूँ, बट ऑलमोस्ट 10 और 5 मैक्सिमम 10 मिनट में पानी गर्म हो जाता है। इसके साथ जो वायर है उसका ये प्लग है, 3 पिन प्लग आता है इसमें। तो दोस्तों, ये ड्यूरेबल प्रोडक्ट है। इसका बिल्टअप क्वालिटी बहुत अच्छा है। दोस्तों, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू।